हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करता बहुत बढ़िया होंगे। तो इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है गाइस। तो मैंने एक साइकिल मंगाया था, प्लूटूस का माउंटेन साइकिल, जो फिलहाल मेरे पास आ चुका है। तो देख सकते हो। तो हम दोनों मिलके इसको अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और फिटिंग भी करने वाले हैं। तो चलो गाइस, बिना देर किए शुरू करते हैं गाइस। चलो लेट्स गो।